और दोस्त, क्या हाल है? क्या आपको कुत्ते पसंद है? अगर हाँ, तो आपको ये वीडियो बहुत पसंद आने वाली है, क्योंकि ये वीडियो उन डॉग्स पर है जो इंसान के सबसे अच्छे मित्र होते हैं। ऐसा कहा जाता है कि आप किसी भी इंसान पर भरोसा नहीं कर सकते, लेकिन एक कुत्ते पर जरूर कर सकते हो, क्योंकि वो आपको कभी भी धोखा नहीं देते। इसलिए कुत्तों को वफादार कहा जाता है। कुत्ते केवल वफादार ही नहीं, बल्कि डिसिप्लिन भी होते हैं। उन्हें हम जो सिखाते हैं, वो उसे पूरी शिद्दत से सीखते हैं। तो यहाँ पर हमारे पास कुछ ऐसे डिसिप्लिन डॉग्स की वीडियोस हैं जो हर काम एक डिसिप्लिन से करते हैं। तो इससे पहले कि हम आगे बढ़े, अगर आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज इसे जल्दी से सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन पर भी क्लिक कर दें। चाइना। ये वीडियो चाइना के एक घर की है, जहाँ पर एक लेडी ने इन 4 कुत्तों को पाला है। ये चारों अपने खाने की टेबल पर बैठे हैं, जहाँ पर ये अपने खाने का इंतजार कर रहे हैं। भूख तो इनको बहुत लग रही है, पर अब ये देखना कि अपनी मालकिन की बात ये कितनी शिद्दत से मानते हैं। जब इनकी मालकिन इनके लिए खाना ला रही है, तो वो इन्हें पहले प्रे करने के लिए कहती है। देखिए कैसे प्रे कर रहे हैं। ये बात, ये तो मुझे लगता है कि हर घर में बच्चों को सिखाना चाहिए। अब जब इनको खाना मिल गया तो देखिए कितने खुश हो गए। सच्ची में यही है डिसिप्लिन डॉग्स। कितनी स्पीड से खा रहे हैं। और वीडियो का बेस्ट बात, ये कुत्ते अपना बाउल भी खुद ही रखते हैं। इतने डिसिप्लिन तो आजकल के बच्चे भी नहीं होते। और अगर एक कुत्ता भूल गया तो दूसरे डॉग ने उसको अपने आप ही हेल्प भी कर दी। अमेरिका। यहाँ आपको 3 छोटे कुत्ते दिख रहे होंगे जो अपने 2 पैरों पर खड़े हैं, और अब इनका नाम इनके बोल्स पर पढ़ सकते हैं। इनका नाम जस्टिन, मनी और वसाबी है। ये तीनों अपने ऑर्डर का इंतजार कर रहे हैं ताकि ये खाना खाना शुरू कर सके, और जैसे ही आता है ऑर्डर, तभी ये खाना खाना शुरू करते हैं। जापान। ये वीडियो जापान की है। यहाँ पर आपको कई सारे अलग अलग ब्रीड के अलग अलग कुत्ते दिख रहे होंगे, और इन सभी कुत्तों को अपना नाम अच्छे से पता है। और मालिक के एक ही कुत्ते के नाम पुकारने पर एक ही कुत्ता अपने आप ही अंदर जाते जा रहा है, मानो जैसे अपनी अटेंडेंस दे रहे हैं। Tadeo. Lulu. Fuera. Hugi. Chachis. Veneto. Italia. Capi. Capi. Ven. Ven. Siéntate. जापान। ये वीडियो जापान की स्ट्रीट साइड वीडियो है, जहाँ पर एक आदमी इन डॉग्स को वॉक पर ले जा रहा है। और देखिए जब वो आदमी रुक जाता है तब सभी डॉग्स रुक जाते हैं। देखिए कितने क्यूट लग रहे हैं। इटली। इटली के ये डॉग्स अपना खाना खाना चाहते हैं, लेकिन अभी तक ऑर्डर नहीं आया है, और ये सब डॉग्स अपने ऑर्डर का इंतजार कर रहे हैं ताकि ये साथ में मिलकर खाना खा सके। 9, 10, 8.
ऑस्ट्रेलिया। ये सभी डॉग्स अपने ब्रेकफास्ट के लिए रेडी हैं और ये सब अपना खाना एक साथ ही शुरू करेंगे। एक साथ खाना खाने से डिसिप्लिन तो होता ही है, लेकिन उससे भी बड़ी बात आपस में प्यार भी बढ़ता है। इसलिए हमें भी कम से कम दिन में एक बार तो साथ में मिलके खाना खाना ही चाहिए, क्योंकि आज के टाइम में सब बिजी होते हैं, तो एक घर में रहकर भी सब मिल ही नहीं पाते। इसलिए हमें इन डॉग से कुछ सीखना चाहिए। Last but not the least, balancing challenge. Clark, no more messing around. Let's get super serious about this right now. You got this. It's too easy. 4, Clark? You're a madman. Now you're just showing off. Are those smell like beef? You're crazy. You're crazy. Okay, Clark. That's just ridiculous. You want them? तो दोस्तों, ये थी कुछ बहुत ही क्यूट डिसिप्लिन डॉग्स की वीडियोस। तो अगर आपको ये वीडियो पसंद आई हो तो कमेंट सेक्शन में जरूर लिखें #LoveDogs, ताकि हम जान पाए कि कितने लोग डॉग्स को पसंद करते हैं। तो दोस्त, अगर आपको ये वीडियो पसंद आई हो तो इसे लाइक, शेयर और कमेंट जरूर करें, और सब्सक्राइब तो आप कर ही लोगे। तो दोस्तों, जल्द ही मिलते हैं आपसे एक नई वीडियो के साथ।